हेलो गाइस, हैप्पी न्यू ईयर। आप देख रहे हैं धनबाद गॉड फार्म का अपना यूट्यूब चैनल। आप किसी ने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि हमारे आने वाले वीडियोस आपको मिलते रहें और हमारे आने वाले लॉट्स के बारे में आपको जानकारी मिलते रहे। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये जो लॉट है ये हमारा लॉट अभी राजस्थान में है, जो कि राजस्थान से आज चल चुका है, जो धनबाद में 13 तारीख को हमारे फॉर्म पे पहुंच जाएगा। इसमें आप जैसा कि देख पा रहे हैं, बहुत सारी सिरोही, गुजरी, अजमेरी, बीटल और कुछ मकी चीना के भी बच्चे हैं, जो कि काफ़ी अच्छे कलर कॉम्बिनेशन में है, वेल हेल्थेड है। और ये सारी अभी राजस्थान से है, जो कि आज वहाँ से चल रही है और जो धनबाद में 13 तारीख तक पहुँच जाएगा और हमारे फार्म पे अवेलेबल होगा। तो आप जिन किन्हीं को भी लेना हो, यही करना हो, तो आप हमसे कांटेक्ट भी कर सकते हैं और बुक करा सकते हैं, जिनको जितना चाहिए हो। और 13 तारीख को ये लॉट हमारे यहाँ पहुँच जाएगा, जो कि फुली तरह से वैक्सीनेटेड है। इसमें कुछ गाभिन बकरियाँ भी हैं, जो तो कुछ तो ऑलरेडी बुकड है, लेकिन फिर भी 5-6 के करीब में वो अभी अब बुक नहीं हुई हैं। तो जिन किन्हीं को गाभिन बकरियाँ भी चाहिए तो वो भी हमारे यहाँ से ले सकते हैं। तो अगेन गाइस, हैप्पी न्यू ईयर। आप लोगों का नया साल अच्छा से जाए। पिछले साल की बहुत सारी बुरी बातें थी, लॉकडाउन ये वो सारा, इस होप से ख़त्म हो और फार्मिंग पे अच्छा सा ध्यान दे सके और अच्छा मुनाफा कमा सके। तो गाइस, आपसे अगेन बता रहा हूँ, हमारा पता है धनबाद बिरसा मुंडा पार्क के अपोजिट हमारा फार्म है। और ये लॉट जो आप देख रहे हैं, ये 13 ऐसा ये तारीख दो को चार हमारे बच्चे ने फार्म बना दे पे तो कहें हाँ अवेलेबल ठीक हो है। जाएगा। तो आप जिन किन्हीं को भी अगर लेना हो तो आप पहले से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप आ सकते हैं। और गाइस, आप पूरी तरह से निश्चिंत हो जाएं कि ये जो हमारा वीडियो देख रहे हैं, ये सारे जो बच्चे हैं काफ़ी बहुत वेल मेंटेन है, वो हेल्दी हैं और फिट हैं, जो अभी से आपके घर में इजीली सरवाइव कर लेंगे और रह जाएंगे। तो आप सभी को फिर से मैं इनवाइट। और गाइस, हम माफ़ी चाहते हैं कि इन दिनों बहुत सारे हमारे कस्टमर फार्म से लौट गए, ताकि क्योंकि हम उन्हें दे नहीं पाए, बकरियां अवेलेबल नहीं करा पाए नए बच्चे, क्योंकि हमारा जो लॉट होता है वो आने के 2 से 4 दिन के अंदर, 5 दिन के अंदर सारा ख़त्म हो जाता है। तो गाइस, इसीलिए आपसे बोल रहा हूँ कि आप पहले से कांटेक्ट करके, हमें कॉल करके अपना जो भी लेना हो क्वांटिटी वो पहले